वैकेंसीज है उन सभी को वो असेसमेंट कर लेंगे नवंबर 2024 तक का, और दिसंबर 2024 में अप्रूवल के लिए कंप्लीट कर लेंगे कि अप्रूव हो चुका, अब दिसंबर 2024 में फाइनल कर लेंगे। एएलपी की अगली 2025 वाली नोटिफिकेशन जनवरी 2025 में रेलवे जारी कर रहा है। टेक्नीशियन की नोटिफिकेशन मार्च 2025 में, इस साल भी 2024 में टेक्नीशियन की नोटिफिकेशन आई, अगली बार मार्च 2025 में आने वाली है। यानी सारी चीजों को लेकर इन्होंने देखो यार नोटिफिकेशन जारी नहीं लिखा, इन्होंने लिखा मैं प्रपोजल दे दूंगा। अब देखो जुलाई से सितंबर आपके पास एनटीपीसी, मतलब जो जैसा कैलेंडर इस बार का है ना 2024 का, सेम वैसा ही कैलेंडर 25 वाला भी है।